Assalamu alaikum, everybody. It is your favorite host, Zaman Mia, all the way from America. So today we are going to talk about how India is dying to send their new fighter jets. They're trying to use them. They want to come in more than 5 kilometers this time. They said they're going to come into Pakistan and attack, and they're going to use their new fighter jets, and they're going to come and do some damage. That is what their air chief is saying right now. But that's what they said, the same thing last time when our Pakistani Shaheens came and dropped him to the ground, beat him like a dog, took him home, gave him some hospitality, and then sent him back to India so he can do another round of practice and come back and try again. So this time, I hope Abhinandan is flying one of those Rafales. Stay tuned, we got more for you guys. Assalamu alaikum, everybody. It is your favorite host, Zaman, all the way from New York. All right, guys, so today we're gonna cover on some new developments coming in from India. Yes, you've heard it right. India is trying again to start another conflict with Pakistan. They forgot what happened last year, I think. They have suffering a little from amnesia, as far as I understand, because last time their pilot came, got shot down by Pakistani GF-17 Thunders. Woo! Yeah! And then, once they were dropped to the ground, our locals came and gave him a good style of Pakistani whooping! Woo! Doof, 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 doof! Beat his ass. Then Pakis came, Pakistani Professional Army, mashallah, came and saved his Indian jet flying dropping ass, and took him for some hospitality. After that hospitality, we gave him a nice, fantastic cup of chai, which was enjoyed much by Abhinandan. Abhinandan then was taken back to India, given back to India so he can go practice a little more, get into one of those Rafales, and come back and try again. कौन सी एयरफोर्स है यार जो आपको दूसरा मौका देती है, आपको पकड़ती है, कुत्ते की तरह मारती है, चाय शाय पिलाती है और फिर वापस भेजती है कि जाओ भाई फिर ट्रेनिंग करके आओ, एक दफा फिर ट्राई करो. Anyways guys, we have much more serious developments to share with you, so please do stay tuned and thank you for watching Zaman Mia Official. Assalamu alaikum, everybody. You're watching your favorite host, Zaman, all the way from New York. आज बात कर लेंगे developments जो हैं इंडिया की जो बड़ी खतरनाक होती जा रही हैं. पाकिस्तान पर अटैक करने का जो इन्होंने एक मंसूबा तैयार किया था उस पर ये मुकम्मल अब तैयारी कर चुके हैं. DGISPR ने आकर फॉरेन मिनिस्टर से बात की है और बताया है कि DGISPR ऐसे पहले कभी नहीं करते. वो इसलिए उन्होंने आकर खुद बताया है क्योंकि ये थ्रेट रियल है और इंडिया जो है वो इस तरह फुल तैयारी में कर चुका है, वो किसी वक्त भी पाकिस्तान पर अटैक कर सकता है. और ये बात जनरल बाजवा ने भी खुद बोली थी आकर कि मोदी किसी वक्त भी पाकिस्तान पर अटैक कर सकता है. तो दोस्तों बात बहुत सिंपल है, इंडिया जो है वो 100% अटैक करेगा. हम ये नहीं कह सकते कि वो कब करेगा और वो किधर से करेगा, लेकिन वो बहुत जल्द करेगा और वो गिलगित बल्तिस्तान से करेगा. और ये अब तक की जो डेवलपमेंट्स हैं ये कहती हैं, और जो इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस हैं
वो ऑब्वियसली बच्चे नहीं हैं और वो पूरी दुनिया पे माने जाते हैं, तो वो इसलिए माने जाते हैं क्योंकि उनकी एक्टिविटीज़ जो हैं और उनके जो काम करने का तरीका है वो सबसे अलग है और सबसे हटके है. सो दे प्रोवाइडेड द इंफॉर्मेशन दैट दे नीड. और जो ऑल्सो जो यूनाइटेड नेशंस है उसको पाकिस्तान ने इंडिया के ख़िलाफ़ जो सारे प्रूफ्स हैं और उनके एजेंडाज हैं वो सब उनके सामने हमने रखे हैं. उनके नापाक इरादे हमने यूनाइटेड नेशंस को ऑलरेडी बता दिए हुए हैं और इसलिए बताए हैं ताकि लोग प्रिपेयर्ड रहें और जब ये कॉन्फ्लिक्ट हो तो लोगों को ये ना लगे कि ये पाकिस्तान इंडिया के साथ ऐसा क्यों कर रहा है, क्योंकि वो पहले से बता रहे हैं कि इंडिया हम पर अटैक करने की सोच रहा है. हमारे पास ऑलरेडी जो इंटेलिजेंस की मालूमात वो है कि इंडिया जो है वो 100% अटैक हम पर करेगा और वो अपने वेपन्स भी रेडी कर रहा है. वो अपने जो नए उनके पास राफेल जेट्स हैं वो 100% उन्हें यूज़ करेगा. हम इंडिया की रग रग से वाकिफ हैं, हम इंडिया को 100% जानते हैं. जब उनके पास ये राफेल आए थे तब भी हम यही थे कि यार इन्होंने नए प्लेन्स के शौक के अंदर अपने आप का कोई नुकसान कर बैठना है और वो टाइम अब बहुत नज़दीक आ रहा है. ये जो राफेल्स हैं इनके साथ ये समझते हैं कि अगर प्लेन बेटर होंगे तो हमारा वॉर बेटर होगा. इट्स नॉट द मशीन, इट्स द पर्सन बिहाइंड द मशीन. सो आपकी ट्रेनिंग अगर है तो ठीक है, अगर नहीं तो जो अभिनंदन का हाल हुआ है वो भी आपका होगा इंशाल्लाह. तो इसीलिए पाकिस्तान ने और जनरल बाजवा ने भी आकर बोला था कि जो इंडिया की वॉर थ्रेट है वो रियल है और मैंडेटोरीली वो किसी टाइम भी पाकिस्तान के ऊपर हमला खोल सकते हैं. दे विल ओपन गेट्स. एंड इस वक्त क्या है कि वो अपनी जो उनकी जो एक सिचुएशन उनकी एक प्रोसेस होती है वो अपना कर रहे हैं, वो ऑलमोस्ट रेडी हैं. और बाकी बात रह गई इनके जो इक्विपमेंट्स हैं फौजियों के, इन्होंने 2006 में 35,000 सूट्स जो स्लीपिंग बैग्स हैं उनका ऑर्डर दिया था एक फ्रांस की कंपनी को, जो बाद में फेल हो गया था, जो मंजूर नहीं हुआ और उन्होंने बाय नहीं किए. तो अब वो पछता रहे हैं कि हमें तब बाय कर लेने चाहिए थे, क्योंकि अब कोरोना की वजह से आपको पता है कि काफ़ी मार्केट्स जो हैं वो डाउन है. तो उनके पास तो अपने बंदों को देने के लिए, क्योंकि उधर देखिए जी जिधर ये सिचुएशन गर्म हो रही है उस एरिया में अभी बर्फ़ पड़ना शुरू हो गई है, उधर डिग्रीज -20 तक चली जाती हैं, -30 तक चली जाती हैं. तो उधर राइट मटेरियल अगर आप अपने बंदों को नहीं दे के भेजेंगे, राइट गियर नहीं होगा अगर आर्मी के पास, तो उधर वो अपनी जान से हाथ धो बैठेंगे. और ऐसे काफ़ी भारतीय आर्मी के ऐसे सोल्जर्स हैं जो उधर ठंड की वजह से भी मर चुके हुए हैं, क्योंकि आर्मी को उनको खाना भी नहीं मिल रहा तो बेचारों को किधर से कपड़े और ये अच्छा गियर किधर से मिलेगा. इट्स जस्ट नॉट पॉसिबल, यू नो. एंड पर अगर अब वो फुल कोशिश में लगे हुए हैं कि ये सब चीज़ें उनकी पूरी हों, क्योंकि वो अटैक करना चाह रहे हैं पाकिस्तान के ऊपर गिलगित बल्तिस्तान से, जाहिर है, क्योंकि वो जो सी पैक का गेट है उससे नुकसान पहुँचाना चाह रहे हैं, उसकी तरफ से चाइना को नुकसान पहुँचाना जा रहे हैं और उस हिसाब से चाइना से ये नहीं लड़ सकते. और ये स्ट्रेट सबको पता है कि ये चाइना के साथ नहीं लड़ सकते, इसलिए ये पाकिस्तान का फ्रंट खोलेंगे टू डाइवर्ट द प्रॉब्लम टुवर्ड्स पाकिस्तान. तो इसलिए पाकिस्तान ने अपनी तैयारी फुल रखी है और वो अपनी तैयारियों में लगा हुआ है. और जो हमारी इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस हैं उन्होंने जो सारे प्रूफ और सारे डिटेल्स हैं वो यूनाइटेड नेशंस को दे दिए हुए हैं और उन्होंने आगे दुनिया को बता दिया हुआ है कि ये देखें ये जो इंडिया फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर रहा है, ये सब इनके प्रोपेगेंडाज हैं और ये जाली अटैक कर रहे हैं कश्मीर में किसी भी पकड़ के 5-4 लोगों को, तो उन्हें मार के कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान से कनेक्टेड है. हर दौर पे वो पाकिस्तान को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, हर कनेक्शन वो पाकिस्तान से जोड़ रहे हैं और वो किसी ना किसी तरीके से पाकिस्तान पर अटैक करने की सोच रहे हैं. और मोदी ने कहा भी है और उसने राजनाथ सिंह ने भी कहा है और वो तो अपनी वेपन्स को पूजा भी कर रहा था जो इनका, तो इसलिए वो फुल रेडी हैं वॉर करने के लिए और ये पाकिस्तान पर फ्रंट ज़रूर खोलेंगे. लेकिन पाकिस्तान ने इसीलिए दुनिया के आगे ये सब कुछ रखा है क्योंकि इस दफ़ा अगर इंडिया आया तो वो ये ना सोचे कि वो 1965 में आ रहा है या 75 में आ रहा है या कारगिल में आ रहा है. नो, दिस टाइम इफ यू गाइज कम यू विल गेट ए ब्लडी नोज इंशाल्लाह. पाकिस्तान हैज अ पावर पंच वेटिंग फॉर यू गाइज.
तो इंडिया बिस्मिल्लाह, अगर आपने ये काम शुरू करना है तो आप करें, लेकिन इसका एंड बहुत बुरा होगा। और नेमत अली शाह वली की प्रेडिक्शंस भी हैं कि ये गिलगित बल्तिस्तान से काम शुरू होगा और ये वर्ल्ड वॉर 3 की तरफ जाएगी ये सिचुएशन जो है। तो इसलिए अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक जो भी करें इंसानियत के और हक और सच के हक में करें, और उनको अल्लाह पाक ताउमर अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। पाकिस्तान फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद। हमेशा एक बात याद रखें, जो बंदा सच्चा होगा उसके साथ चलें, जो बंदा झूठा होगा वो आज है कल नहीं है, झूठ के पाँव नहीं होते। इसलिए हमेशा पिक द साइड, मेक श्योर व्हेन यू पिक योर साइड टू रिप्रेजेंट इट्स द राइट साइड, और वो सही राह पर चले हों। इसलिए मैं हमेशा बोलूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की आर्मी एक प्रोफेशनल आर्मी है। उसने जो अभिनंदन के साथ सलूक किया था, पूरी दुनिया ने देखा है कि जब वो लड़ाई के मूड में आया है तो उसको लड़ाई के हिसाब से बहुत ज़बरदस्त तरीके से मार के नीचे गिराया गया, और हमारे लोकल्स उसको बहुत बुरी तरह मार रहे थे, और हमारी पाकिस्तान की प्रोफेशनल आर्मी ने आकर उसे बचाया है। क्यों? क्योंकि उस टाइम पर वो वॉर प्रिजनर हो गया था, एक वॉरियर नहीं रहा था। अगर वो वॉरियर होता तो उसको वो मारते, जब वो हवा में था तो वो वॉरियर था, उसको फिर उन्होंने जब मार के नीचे गिरा दिया तो वो वॉर प्रिजनर हो गया। इसलिए उन्होंने उसे मारा नहीं, लोकल्स ने बेशक उसे मारा और उन्होंने उसे आके बचाया। इसको कहते हैं प्रोफेशनलिज्म, माशाल्लाह। और अगर यही हिसाब इंडिया में होता, नौजुबिल्लाह, अल्लाह माफ करे, हमारा अगर कोई पायलट खुदा ना हादसा इंडिया की साइड पे गिर जाता तो इंडियन आर्मी उसे मारती पहले, बाकी दूसरे बाद में बात करती। तो ये फर्क है। और हम हमेशा ये कहते हैं कि पहले मसला स्टार्ट नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर कोई आपके साथ मसला स्टार्ट करे तो फिर उसे छोड़ना भी नहीं चाहिए। टिल नेक्स्ट टाइम, प्लीज डू टेक केयर ऑफ योरसेल्व्स। लाइक आई सेड, पाकिस्तान जिंदाबाद। Everybody subscribe to my channel Zaman Mia Official on YouTube. Thank you so much. Jazakallah khair. Assalamu alaikum.